ये स्टार एलईडी ट्यूबलाइट है मेरे पास। कामारेड्डी में चांदी टाकीज अपोजिट है दुकान। क्लाइमेट कंट्रोल सर्विस। ओके गाइस, मैं दे रहा हूँ ये 2 साल गारंटी की। कामारेड्डी में कोई भी नहीं देते 2 साल गारंटी। ये स्टार एलईडी ट्यूबलाइट कंपनी की है। मैं दे रहा हूँ 2 साल। आप लोग आइए। ओके गाइस, मेरा मकसद यही है वीडियो बनाने का। हर आदमी के नहीं जाना चाहिए वीडियो। ये कोई भी अब तक नहीं दिया है 2 साल गारंटी की। मैं दे रहा हूँ। शांति टाकीज अपोजिट में शॉप है। क्लाइमेट कंट्रोल सर्विस। ओके।